Hello and welcome to The Print. My name is Nidhima and I'm here with a very special guest who in just 9 years has established himself as a stellar and versatile artist, both as a cinematographer in films like Masaan, Drishyam, Hitchki, and as a director in projects like Killa, Patal Lok, but most recently for delivering arguably the best show of the year so far, School of Lies. Welcome to The Print, Avinash. Thank you. Thank you for having me. Before we get in your terrific body of work, I want to know, do you remember the first movie you ever watched and where were you and how old were you? Of course, I do remember it. I guess it was a Marathi film called Maher Chi Saadi. Late 80s, early 90s. Uske baad I remember, of course, watching Maine Pyar Kiya and Deewana and all those films. I was very young. I'm 85 born. But मैं 3-4 साल का रहूँगा that's the time I guess I saw my first film in the theaters and of course my first visual vivid memory I remember like as a film as visuals and music and everything was Maniratnam sir's Roja. And ये सब आपके hometown सोलापुर में होगा? नहीं सोलापुर में नहीं था सोलापुर में मैं मतलब वहाँ पे मेरा जन्म हुआ उसके बाद कुछ थोड़े बहुत कुछ 3-4 साल मेरे मुरुड कोंकण में गुजरे उसके बाद देर इज़ द स्मॉल प्लेस कॉल्ड तलेगांव नियर पुणे तो वहाँ पे मैं दूसरी कक्षा में होऊंगा तब से मैं वहाँ पे पढ़ रहा था तो या तो तलेगांव की मेरी मेमोरी है सॉरी या आपका जर्नी इन जनरल इट्स सो डिस्टिंक्ट बिकॉज मैं कहीं पढ़ रही थी आपको म्यूजिक में जाना था लाइक दैट वॉज द मेन पैशन एट अ टाइम एंड देन एट द एज ऑफ 16 यू वेंट टू एफटीआई व्हिच इज अनयूजुअल लाइक नॉर्मली पीपल गो आफ्टर ग्रेजुएशन एंड देन इवन एज अ director like before you directed you became no before you became a cinematographer you became a director so this transition ki matlab jo ek unpredictability jo aapki life mein rahi hai it's been a consistent so like from music to cinematography to direction how has that transition or journey been like no because aise koi family mein koi no one was related to art or any sort of like films or theater kuch aisa koi background nahi tha but I guess it's because of my school and because of my father's love for music and cinema because my father mere papa jo hai wo hamesha hafte mein 2 filmein zarur dekhte the wahi ek cheez thi jo matlab baki kuch unka kuch kaam se kaam aur baki matlab ye hafte mein 2 filmein dekha karte the jo bhi kuch release ho aur main mujhe apne sath leke jaya karte the तो वहाँ से आई के स्टोरीज और सिनेमा वहाँ से वो सिलसिला शुरू हुआ पापा मेरे बहुत किशोर कुमार और मोहम्मद रफ़ी साहब के फ़ैन थे तो वहाँ से गाने का सिलसिला शुरू हुआ और मैं भी मतलब मेरे मेरे स्कूल में थिएटर और सिंगिंग और सारा एक एक यू नो एक कल्चर बहुत ही अच्छा था तलेगांव में एंड कपल ऑफ माई फ्रेंड्स दे वर लाइक वेरी गुड सिंगर्स So they started insisting me ki you should learn your voice is good but maine jab pucha meri maa ko to my mother just refused like no this is not possible to mera gaane ka main classically seekh nahi paya but of course main sun ke main gaata tha aur jahan tak filmon ki baat mujhe bahut pehle se mera ek time pass nahi bolunga mera genuinely passion matlab passionately mujhe agar main koi film dekh ke aaya hu और मुझे दोस्तों को अपनी वो कहानी बताने का बहुत शौक था मतलब कहानी बताने से ज़्यादा मुझे कि ये देखो मैंने कुछ ऐसा किया है जो आप नहीं कर रहे वो एक बचपन में होता है ना कि लाइक आई वाज अ वेरी लाइक शांत सा बच्चा था मैं और पढ़ाई में भी मतलब ओके था मतलब ऐसा कुछ बुरे भी ग्रेड्स नहीं थे और बहुत अच्छे भी ग्रेड्स नहीं थे लेकिन जहाँ पे फिल्मों की बात आती थी या फिर गानों की बात आती थी मुझे वो सेंटर स्टेज मिलता था मुझे बिकॉज आई वाज रियली हैप्पी आई यूज्ड टू गेट वेरी हैप्पी नरेटिंग देम द स्टोरीज ऑफ द फिल्म्स व्हिच आई हैव सीन और वहाँ से फिल्मों की कहानी दोहराना और उसको कितनी रंजक तरीके से आप यू नो रंजित करके आप उसको लोगों के सामने रखे आई गेस वो उसमें बड़ा मज़ा आता था मुझे एंड व्हेन आई वाज इन माय 8th स्टैंडर्ड आई रेड एन इंटरव्यू अबाउट मिस्टर सुभाष घई उनकी परदेश रिलीज हो रही थी आई रिमेंबर तो उनका एक इंटरव्यू आया था उसमें उन्होंने जिक्र किया था कि ही इज़ अ स्टूडेंट ऑफ फिल्म एंड टेलीविजन इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया
FTI. So I asked my father, what is this institute, FTI kya hai? And उन्होंने बोला यही पुणे में है. पुणे वहाँ से 40-45 किलोमीटर की दूरी पे पड़ता था. तो यही है और यहाँ पे फिल्मों के बारे में पढ़ाया जाता है और कैसे बनाई जाए फिल्में वो बताया जाता है. तो वो मेरे ख्याल से वो बहुत मेरे अंदर तक रह गया. और मुझे पता था कि 8th में मैंने डिसाइड कर लिया था कि कुछ होना हो मुझे कुछ बाकी का कुछ पता नहीं था मुझे इंजीनियरिंग हो मेडिकल हो या फिर जो भी है. इतना पता था कि मुझे कुछ भी करके FTI ज़रूर एक बार जाके देखना है या फिर वहाँ पे जाके पूछताछ करनी है कि यू नो ये कैसे पढ़ाया जाता है क्या पढ़ाया जाता है. तो बहरहाल जब मेरी 10th-10वीं कक्षा में पास हुआ उसके बाद मैं FTI के गेट पर पहली बार में गया यू नो कि क्या है ये. और मुझे याद है कि मैं गया और वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड्स थे जो गेट पे उनको मैंने पूछा कि यू नो मुझे अंदर जाना है. तो उन्होंने बोला कि नहीं अभी तो मतलब कोर्सेज तो मतलब किस लिए जाना है क्या तो मुझे इंक्वायरी करनी है. सारे कोर्सेज ग्रेजुएशन के बाद होते हैं तो आप यहाँ से चले जाइए. बच्चा ही था मैं तो उन्होंने पूछा तू तो अभी मतलब स्कूल में होगा. बोला हाँ अभी 10th किया मैं दिखने में भी छोटा था वैसे. तो जैसे ही मेरा 12th हुआ उसके बाद फिर FTI में पहली बार में गया कुछ बेसिक वीडियोग्राफी कोर्स करने के लिए और वेस्टर्न क्लासिकल म्यूजिक एप्रिसिएशन का एक छोटा सा शॉर्ट कोर्सेज थे 10 दिन के 5 दिन के 15 दिन के. तो उस कोर्स में मुझे एडमिशन मिल गया. वहाँ पे मैंने फिर पहली बार में FTI गया. मैं तब मेरी उम्र लगभग मुझे लगता है कि 16-16.5 साल का होंगे मैं. फिर कहीं से फिर एक बहुत ही छोटे से एक इंस्टीट्यूट से जो बेसिकली जो एक महाराष्ट्र उद्योजकता केंद्र जो था हमारा वहाँ पे एक समर कोर्सेस होते थे फोटोग्राफी के जो अक्सर बच्चे जाते थे वहाँ पे और अपना जिनको बिजनेस शुरू करना है मैंने बहुत ही छोटा सा कोर्स था वहाँ पे मैंने फोटोग्राफी सीखी पहली कि किस तरह से स्टूडियो डाला जाए फिर किस तरह से मतलब बहुत सारी शादियों में जाके मैं फोटोग्राफी करता था. बर्थडे पार्टी शूट किए मैंने और कभी कभी मतलब सिंगिंग का भी सिलसिला ये सब पुणे में. तो सिंगिंग का भी सिलसिला वैसे चालू था लेकिन वो लाइक आई स्टार्टेड सिंगिंग इन ऑर्केस्ट्राज यू नो सो एट अ वेरी या मींस कपल ऑफ कॉम्पिटिशंस आई सैंग एंड सॉर्ट ऑफ लाइक पहला दूसरा नहीं आया बट लाइक ऐसा लाइक 3rd-4th रैंक में मैं कहीं उधर भी मैं पहुंच जाता था. और तो म्यूजिक करना ही था मुझे. और जब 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 फिल्मों के बारे में जानना शुरू किया पढ़ना शुरू किया तब समझ में आया कि इट इज़ एन आर्ट वेर लाइक इट्स एन अमलगमेशन ऑफ एवरी अदर आर्ट फॉर्म बीट म्यूजिक बीट फोटोग्राफी बीट एक्टिंग बीट यू नो एनी अदर टेक्निकल एस्पेक्ट्स ऑफ फिल्म मेकिंग साउंड. तो लगा कि हाँ यही करना है और ज़रूर अप्लाई करना मैंने सोचा कि डायरेक्शन में अप्लाई करें but I was not prepared for that. I didn't feel like I was eligible or I could be eligible to become a director because director ka ek overall ek tag jo rehta hai you know ek, and apart from that jab FTI ke bacche aur matlab bacche to main to bachcha tha tab to overall age jab jis batch mein maine assist karna shuru kiya us batch ka age overall on an average 28-30 saal hua. यू नो तो सारे उम्र में मुझसे लगभग बहुत बड़े लोग थे वहाँ पे और उनके साथ काम करना शुरू किया. तो जो भी होता था वो मैं करता था राइट फ्रॉम चाय देने से लेके सेट का मार्किंग करने से लेके प्रॉपर्टीज लाने से लेके. तो अभी तक आप बस 10th क्लास कंप्लीट कर 12th के बाद तो मैंने वहाँ पे डिप्लोमा फिल्म्स में असिस्ट करना शुरू किया मैंने. और मेरे ख्याल से वो लर्निंग जो है वो मुझे सबसे ज़्यादा जो मैंने FTI में बतौर स्टूडेंट जाने से पहले जो 5 साल मैंने जो असिस्ट किया 4-5 साल मैंने जो बिताए आई गेस उससे मेरा फाउंडेशन और क्योंकि कुछ बोलना तो आता ही नहीं था सिर्फ सुनता था और सिर्फ देखता था और सिर्फ काम करता था. आई गेस इट वाज दोज वेरी इनोसेंट इयर्स वेयर लाइक आई डिडंट हैव एनी सॉर्ट ऑफ लाइक क्या बोलते हैं कि मेरे अपने कुछ ख्याल या फिर विचार हाँ वैसा कुछ फॉर्म नहीं हुआ था. तो आई वॉज जस्ट लाइक स्टूडेंट ऑफ सिनेमा विदाउट फॉर्मिंग माई ओपिनियंस और सब कुछ. तो वो मेरे ख्याल से वो मेरी जिंदगी का जहां से ज्ञान हुआ था. हाँ वो मुझे ऐसा लगता है कि व्हेन योर चैनल्स आर ओपन कंप्लीटली एंड दैट देयर इज नो ब्लॉकेज बिकॉज यू डोंट हैव एनी सॉर्ट ऑफ लाइक ओपिनियन ऑफ योर ओन और वो आता चला गया एंड देन आई रियलाइज दैट आफ्टर पासिंग आउट फ्रॉम FTI दैट लाइक ओके व्हाट दैट प्लेस हैज डन टू मी अर्लियर बिकॉज व्हेन आई सो सिनेमाटोग्राफी आई चोज सिनेमाटोग्राफी बिकॉज फर्स्ट
आई डिड नॉट फील लाइक आई गेट सिलेक्टेड इन डायरेक्शन. तो आपने ट्राई भी नहीं किया? मैंने ट्राई नहीं किया बिकॉज आई वॉज वेरी श्योर एंड अगेन आई डिड नॉट कम फ्रॉम अ बैकग्राउंड विच आई गेस इकोनॉमिकली आई न्यू दैट लाइक आई विल हैव टू फेस दोज बैरियर्स while and at a very early stage because I had worked outside also, you know, in films, in setting department and production department, you know, तो बहुत नीचे से शुरू किया था मैंने, मतलब जो बहुत फॉर्म बहुत इम्पोर्टेंट था वो, तो वहीं पर मुझे एक अंदाज़ा हो गया था कि this form is, this art form is very expensive art form, you know, and since like those insecurities were there, I did not feel comfortable applying for direction. I felt like who will believe in me? और मैं मतलब 16 साल का था, तो मुझे वहीं से लग गया था कि इतनी कम उम्र में अगर मैं जाऊंगा भी, अगर ग्रेजुएशन खत्म करके और मिलेगा भी, वो थी, वो इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स था, वो हर किसी को होता है, वो मतलब अपनी स्टूडेंट लाइफ में किसी किसी तरीके से, किसी को सुपीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स होता है, किसी को इंफीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स होता है, बट दैट्स यू नो. और तो इस वजह से मैंने सिनेमाटोग्राफी में अप्लाई करने का सोचा बिकॉज आई हैड स्टडीड फोटोग्राफी. और तो उस स्किल्स को, सेट को लेके आप कंफर्टेबल हैं? कंफर्टेबल भी था, दूसरा एक बहुत प्रैक्टिकल रीजन था कि बिकॉज आई फेल्ट लाइक इवन इफ लाइक एक बार एक शूट में मैंने किसी को पूछ लिया कि जो फोकस पुल होता है, कि फोकस पुल कर रहा है जो आदमी, उसको कितने पैसे मिलते हैं, तो किसी ने मुझे बताया कि अभी अभी ये स्टूडेंट जो है वो बाहर काम करके आए, इतने इतने पैसे उसको मिलते हैं दिन के, 1,500-2,000 रुपये उसको मिलते हैं. मैंने बोला बस यही करना है. मेरे ख्याल से 2003 की बात हुई है, उस टाइम पे इतने पैसे भी काफी, हाँ मतलब उतने पैसे, मतलब दिन के अगर 2,000 रुपए मिल रहे तो मतलब ये बहुत ज्यादा, बहुत ही अच्छी रकम है, मतलब यू नो. और मुझे लगा कि हाँ मतलब अगर अगर फिल्मों में काम करने को मिल सकता है और आपकी रोजी रोटी से वहां से आ सकती है तो और क्या चाहिए. दैट्स व्हाई लाइक आई डिसाइडेड दैट नो मैटर व्हाट. And another thing was, this was the monetary and practical reason, but another reason was like because I was very close to the camera while like assisting, मैं उधर ही खड़ा होता था और सारी चीजें, बहुत बार डांट भी खाई है मैंने कि तू यहाँ पे क्या कर रहा है, you know, तू दूसरी department है, कुछ department में है तो कुछ और काम कर, but सब कुछ क्योंकि वो इतना एक fascinating सा एक सारा माहौल होता था camera के इर्द गिर्द, तो मुझे लगा कि ये center point है ये film making का, you know. एक्टर इसके सामने आते हैं, डायरेक्टर इसके पास आता है, सिनेमाटोग्राफर इसके पास होता है, यू नो. और यहाँ पे तो इतनी ज़्यादा इज्जत और इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस इस मशीन को दिया जाता है, तो वो सबका जो जो शायद सबका जो काम है वो एक एक होके इस मशीन में कैप्चर हो रहा है और वहाँ से निकल रहा है बाहर. तो ये अगर ये मशीन का अगर मैं क्राफ्ट सीख लूँ तो यू नो इट्स अ वेरी प्राइमरी, इट्स द बेसिस ऑफ सिनेमाटोग्राफी, इज बेसिस ऑफ filmmaking, which started happening later. Yeah. Earlier there was a camera, there were no films, there were no movies. Yeah. There was only camera in the beginning, imagery. So I felt like if agar ye seekh lunga to fir ye bahut important aa gaya iska. So yeah, that was another point of view that I. But despite this, like despite your love for cinematography, you directed first. And although aapne short film kiya tha Anurag Kashyap ki, jisko aapne DOP kiya. But you directed first, like a first proper feature film, Killer, Marathi film jo hai, and it won awards and recognition everything. Us time pe laga ki shayad direction kar sakta hu ya ho sakta. I guess FTI se nikalne ke baad kafi short films ki maine as a batour cinematographer. After that I was waiting for my first film to shoot as a cinematographer. To एक फिल्म मतलब काफ़ी मैं लगभग शुरू करने से पहले मैंने 10-12 फिल्में मना कर दी मैंने, मतलब वो भी कि था इतना एक एक्सपीरियंस, एक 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 10 साल का एक्सपीरियंस मेरे पास था. और उसके बाद मुझे पता था कि यार ये यू नो वो पहला काम बहुत इम्पोर्टेंट होता है एक नींव रखने के लिए सारी चीज़ों की और वो एक तलाश में था मैं कि किस तरह की कहानी. तो फिर एक मराठी फिल्म मैंने शूट की थी पहले जिसका नाम था 20 म्हणजे 20 और उदय भंडारकर उसके डायरेक्टर थे और NFDC का प्रोडक्शन था. तो वो फिल्म शूट करते वक्त मुझे लगा कि अगर बिकॉज एंड द डायरेक्टर वाज 58 इयर्स ओल्ड दैट टाइम यू नो एंड दैट वाज हिज फर्स्ट फिल्म एंड वेरी पैशनेट गाय एंड यू नो एंड आई लर्न्ड अ लॉट ऑन दैट शूट एंड आई जेन्युइनली फेल्ट दैट यू नो यू सी दिस मैन एट दिस एज इज मेकिंग हिज फर्स्ट फिल्म यू नो
and that collaboration was very good and it gave me a lot of confidence. और फिर मुझे लगा कि if if he can do it, why can't I do it? You know, because on that shoot I felt like I can do it maybe. And कहानी तो मेरे अंदर चली रही थी. And suddenly like as the like you know stars aligned and sort of like I went to meet Ajay Rai and Alan McAlex, Jar Pictures के जो producers थे. और उन्होंने मुझे कुछ एक फिल्म शूट करने के लिए बुलाया था. But then I read the script and I told them that I'm not liking the script. मतलब I think it's not my you know it's not my kind of a film which I would like to shoot. And they were like with my honest answers they were like and questions they were like yeah means even we think the same that we are also not like completely gripped with the script. But you know that we have some funding and we want to utilize that. And you're from FTA and why don't you like look for the stories or any directors if you know who wants to make a film who has something interesting. And then I said ki mere kaam khade ho gaye maine bola mere paas ek kahani hai aap sunoge to maine suni aur ek din mein unhone suni kahani usi waqt aur usi waqt mujhe bola ki ha ye karte hain to I didn't have to struggle to make my film you know it came to me. So when Killer released and the kind of response it received uske baad did anything change for you? Like did people start looking at you as a director? Of course aapke paas projects the for as a DOP and aapko kar hi rahe the, but as a director did people start get up and you know I guess yes definitely people started looking at me with that kind of a respect and that kind of a gaze. But I myself I was not able to look at myself with that kind of a gaze because even then yes because it happened to me. I had not planned. Yeah. You know and post that I sort of like for a couple of years I fell into depression in a way because for me something happened and it was a very personal story. So to jis tarah se ek catharsis bhi jis tarah se hua aur cheeze bhi ek din mein jab sari cheeze matlab ek incident hota hai aur uske ird gird sari cheeze badal jaye you know ki aap just film institute se nikle hi ho और आपकी फिल्म बन जाती है और इतना सराहा जाता है उसको तो कभी कभी नहीं. और मैं बहुत यंग था उस वक्त मतलब मैं 26 27 साल का था 28 साल का था शायद सारे प्रोसेस में गुजरते हुए तो 26 27 28 उस उम्र में तो कुछ चीज़ों को मैं समझ नहीं पाया अंदर कि किस तरह का एक भूचाल आता है इमोशनल यू नो कि बहुत सारा प्यार मिला तो कभी कभी होता है कि प्यार किस तरह से ले वो भी नहीं समझ में आता है यू नो तो एंड अपार्ट फ्रॉम दैट I did not have any other story ready in my mind. There were like couple of glimpses because I had not planned to become a director so soon. Hmm. I had thought ki baba at least main 4-5 film mein shoot karunga, you know, then I'll have some contacts because it's very difficult to get into, you know, direct something which you like, the kind of stories which you like, and because directors who actively start working, they have been investing themselves, you know, into that craft and in that direction for like good at least ek tapasya hai wo ek 12 saal lagte hain you know sari cheezon mein aur jo maine 12 saal cinematographer banne mein daale the you know lekin film ban gayi wo cheez alag thi aur uske baad मुझे जिस तरह का सिनेमा करना था उस वक्त मुझे नहीं लगता है कि किला के बाद वो उस तरह की एक 5 साल वो मेरा एक टाइम गया जहाँ पे आई जस्ट शॉट फिल्म्स एंड ऑल काइंड ऑफ फिल्म्स एंड ऐसा नहीं है कि मुझे वो कर डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्म्स बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि क्योंकि मैं हर तरह की फिल्म देखते हुए बड़ा हुआ. ऑफकोर्स जब पाताल लुक आई पाताल लुक सॉर्ट ऑफ लाइक गिव मी कॉन्फिडेंस टू एंड जब स्क्रिप्ट हुई जब शूटिंग का प्रोसेस हुआ और शूटिंग के प्रोसेस के बाद लेकिन एक क्योंकि इतना शूट करने के बाद एक पता तो चल जाता है अंदर से कि कहाँ जाके ये फूटेगा तो पाताल लोक के साथ तो वो मुझे पता था कि लाइक वो रिलीज़ के बाद किस तरह की चीज़ें होगी एंड आई हैड मेड माई माइंड टू स्टॉप बींग अ सिनेमाटोग्राफर. सो आई डिड दैट आई स्टॉप शूटिंग फॉर अदर्स एंड आई सेड दैट ओके दिस इज़ माई चांस दैट आई वॉन्ट टू डेल्व इन टू developing my own stories and put myself as a director, you know. तो वो 1.5 साल का जो pandemic का जो process था वो you know internal वही चल रहा था सारा और सारी दुनिया मतलब वैसे ही ठप थी तो ऐसा नहीं कि मैंने कुछ काम रोका था. I guess फिर मैं वहाँ पर मैंने काफ़ी क्योंकि बतौर cinematographer it's a very hectic life which you lead. Every day you are shooting almost or wrecking, shooting, post-production, कुछ तो चल रहा है and like it's a very busy, high octane job profile.
यू नो एंड यू फील लाइक यू आर डूइंग सो मेनी थिंग्स एक्चुअली. एंड फिर वो कर्मा छोड़ के एकदम से जस्ट लाइक कुछ ना करने पे आना एंड जस्ट लाइक बिकॉज इट्स लाइक थिंकिंग अबाउट एन आइडिया इज लाइक अ फिशिंग. यू गो देयर विद अ फिशिंग रॉड एंड यू सिट विद योर सेल्फ एंड कब जाके वो कौन सी मछली लगेगी आपको पता नहीं है, वैसा वाला है वो. ये इट्स अ वेरी इनसिक्योर सॉर्ट ऑफ अ प्रोफेशन यू नो. एंड अर्लियर एज अ सिनेमाटोग्राफर आई हैड 20 चॉइसेस. नाउ इट्स लाइक देयर इज ओनली वन चॉइस एंड व्हिच इज मी. एंड अगर आपके जो आपका रीसेंट जो शो है व्हिच इज अमेजिंग बाय द वे स्कूल ऑफ लाइफ, व्हेन आप अगर इस शो को देखें तो इट्स आल्सो शोज योर जर्नी इन टर्म्स ऑफ हाउ यू लुक एट अ सर्टेन सीन, हाउ क्रिस्प द सीन्स आर. एंड जो एक there's a silence just which speaks volumes. There are so many episodes and scenes in the show jahan pe log baat nahi kar rahe hain par the impact which their words, the matlab basically the silence has more impact than the spoken words, which is an amazing I think skill to have. To school of lies ka jo aapka jo shooting ka jo experience tha, I'm sure you were a more confident director, a more confident cinematographer. So how did you weave that world? Because Patal Lok, matlab that's a different landscape and sab projects ek dusre se itne distinct hain, koi kahin overlap nahi kar raha hai. To School of Lies, like how did it come into being? Kaise isko approach kiya? Like just the journey of it. Because of course, like first thing is like my sort of like interest in the lives of like students in boarding school, first of all. Or I think at some point you also wanted to go to boarding school. I wanted to go to boarding school because of course, like when you don't have anything, like when what you desire, you sort of like, or what you aspire, like things mostly you don't have and you're curious about. So I was curious about boarding schools bachpan se, kyunki mujhe aisa pata chala ki nahi bahut hi acha aur you know bahut hi ek interesting sa mahol hota hai and freedom hota hai aur discipline hota hai और बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस भी होती है. तो ये सब कुछ तो वो एक सोचना शुरू करता है ना. एक तो तुम्हें वो था कि ये कैसी दुनिया होगी और तुम ऐसी जगह में जाओगे तो तुम्हारे साथ व्हाट विल यू एक्सपीरियंस. तो वो था, वो वहाँ से थॉट आया था. एंड अनदर थिंग इज़ लाइक आई फील इट लाइक सिनेमैटिकली इट्स वेरी इंटरेस्टिंग प्लेस टू यू नो लाइक शूट करने के लिए. एक पहाड़ी इलाका और इतनी पुरानी बिल्डिंग और यू नो और वो मतलब उसको लेके आप हैरी पॉटर भी बना सकते हो, उसको लेके आप कहीं और भी जा सकते हैं यू नो. और एक मेरी एक बहुत एक फेवरेट फिल्म थी गजवान सांत की एलिफेंट, जो जब मैं इंस्टीट्यूट में था और मैंने वो देखी थी एंड शॉट बाय वन ऑफ माय फेवरेट सिनेमाटोग्राफर हैरी सेविदिस. तो वो फिल्म तो वो कुछ एक फीलिंग रह गया था उस फिल्म का. वो भी बहुत ही एक डार्क सी कहानी थी और अगेन एक चाइल्ड साइकोलॉजी और जिस तरह से मतलब कि रिलेशनशिप थी बच्चों की अपने आप से, तो बहुत ही एक उसका इम्प्रेशन काफ़ी स्ट्रांग था. तो वैसा कुछ एक फीलिंग को पकड़ के कुछ करना था. और जब हम रिसर्च करने लगे तो कुछ एक ऐसी कहानियाँ सामने आई जो मुझे लगता था, मुझे लगा कि ये बहुत डिफ़िकल्ट होगा इस तरह की कहानी बोलना, कि बहुत सेंसिटिव है. एक तो बच्चों के ऊपर अगर कुछ भी करते हो, स्कूल के ऊपर कुछ भी करते हो, तो बहुत ही सेंसिटिव एक टॉपिक बन जाता है, क्योंकि वो बहुत सेंसेशनल भी हो सकता है किसी. तो वो कैसे वो सेंसेशनैलिटी से थोड़ा सा एक परे जाके कि एक यू नो कि अगर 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 एक देखने का गेज अगर डेवलप करे तो कैसे जाएगा. तो वो मुझे चैलेंजिंग लगा मुझे कि ऐसा कुछ करना. जो किला में भी बच्चों की दुनिया थी, लेकिन वो बहुत अलग थी इससे ऑफकोर्स. तो ये जो दुनिया है वो बहुत अलग है उससे. और मुझे लगा कि ये एक चैलेंज है और उसको देखते हैं करके. तो ईशानी और मैं जब हम लोग मिले और बीबीसी इंडिया ने जब हमको अप्रोच किया किसी कहानी को बनाने के लिए, तो मैंने बोला मुझे ये करना है एंड दे लाइक्ड इट. हॉटस्टार ऑल्सो लाइक निखिल मदोक फ्रॉम हॉटस्टार, ही हर्ड इट एंड ही रियली लाइक्ड इट. एंड मैंने सिर्फ एक ही बोला कि इट इज़ नॉट एन ईजी स्टोरी and but I want to make it because I think there is something जो मुझे गट में मुझे फील हो रहा है कि काफ़ी एस्पेक्ट्स हैं इसके जो मुझे लगता है कि एक्सप्लोर करने में मैं चाहता हूँ. एंड आप अगर मुझे अगर इजाज़त दे तो करना चाहता हूँ. एंड दे सेड यस एंड दैट्स हाउ इट हैपेंड. एंड
लाइक स्पीकिंग ऑफ स्कूल ऑफ लाइफ, जैसे कि किला भी आपने बच्चों के साथ शूट किया, ऑल्दो इट्स नॉट अ चिल्ड्रंस फिल्म, सेम सिमिलरली दिस वन इज ऑल्सो नॉट, बट यू आर शूटिंग विद चिल्ड्रन एंड देर आर, यहाँ पे थीम्स हैं जो कि बहुत ही सीरियस हैं, बहुत सेंसिटिव हैं. लाइक देर आर सर्टन सीन्स जहाँ पे विदाउट सेइंग मच यू सेड सो मच कि अबाउट सेक्शुअल वायलेंस, सेक्शुअल हैरेसमेंट, एंड उसको उस सेंसिटिविटी से दिखाना, लाइक हाउ डू यू फाइंड दैट गैप की ओके फाइन मुझे ये चीज़ कन्वे भी करनी है बट वी ऑल्सो कैन नॉट गो बियॉन्ड अ सर्टन पॉइंट. वी डोंट, मुझे लगता है कि जो जो चीज़ें आप ना दिखा के बोले वो मुझे लगता है कि ज़्यादा असर करती है, बिकॉज वो वहाँ पे इन्वॉल्वमेंट ऑडियंस का बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, बिकॉज दे इमेजिन थिंग्स इन देयर हेड एंड दे एंड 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 क्योंकि आप अगर कोई चीज़ दिखाते हो तो वो तो डेफिनेट चीज़ है ना, एक उसमें उसका गेज डेफिनेट हो जाता है, उसका उसका लैंग्वेज, उसका इमोशन डेफिनेट हो जाता है, वॉट एवर इट इज़, कि उसको आप सेंसेशनलाइज तरीके से दिखाओ या फिर उसको बहुत ही यू नो एक एक ऑब्जर्वेंट नेचर से दिखाओ, कुछ भी दोनों, लेकिन वो एक डेफिनेट एक फॉर्म हो जाता है. लेकिन आप जब उसको दिखाते नहीं हो तो मुझे लगता है कि वो एंगेजमेंट ऑडियंस का बहुत ज़्यादा असर करता है उन पर, कि दे फील दे इमेजिन इट, इट्स इट्स लाइक रीडिंग अ बुक नो, कि आप देख रहे हो लेकिन एक विजुअल आपका एक एक चलता रहता है. तो सिनेमा में आई गेस साउंड एंड विजुअल्स और कितना कम बोला जाए वो मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा असर, क्योंकि जैसे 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 म्यूज़िक की भी बात होती है ना, कि म्यूज़िक जब बैकग्राउंड स्कोर जब तो लोग, मुझे लगता है कि सीन जो है वो विदाउट बैकग्राउंड स्कोर वर्क होना चाहिए सबसे पहले, और बहुत काफ़ी बॉर्डर्स से भी कुछ आए, बहुत लोग अनकम्फर्टेबल भी हो गए यू नो, बट आई गेस मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं एक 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 जिस तरह का डायलॉग और जिस तरह का यू नो एक और बहुत ही अच्छे रिएक्शंस आए हैं शो को, जिससे मैं काफ़ी प्लीज्ड हूँ यू नो, कि एटलीस्ट और मुझे लग और है, मतलब मुझे पता था कि थोड़ा सा स्लो बर्न है और थोड़ा पेशेंस डालना पड़ेगा शायद इस तरह के शो में, बट दैट वाज द रिस्क आई डिसाइडेड टू टेक. पाताल लोक का रिसेप्शन था कि उसको, मतलब जैसे ही वो शो आया, विद इन आई थिंक अ फ्यू आवर्स और समथिंग लोग देख रहे हैं, डिस्कस कर रहे हैं, वो पॉप कल्चर का एकदम से सेंटर पॉइंट बन गया. बट स्कूल ऑफ लाइफ के साथ सेम चीज नहीं थी, वेरी डिफरेंट जॉनर्स इन अ वे but and very differently shot but equally competent in terms of jis tarah se shoot hua hai aur jis tarah se acting ki hai actors ne. But were you disappointed at all? Like, no, I guess because I was not expecting that, because Patal Lok inherently is a very different means, like wahan pe matlab itne sare emotions hai, itne sare tracks hai, duniya nexus itna bada hai show ka, you know, aur bahut to wo nahi tha, aur wo wahan pe connectivity बहुत ज़्यादा थी, मतलब लाइक एक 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 कॉमिक टाइमिंग्स वाले भी सीन्स थे यू नो, एक एक लाइक जो सटायर भी था बहुत सारा. यहाँ पे लाइक देर आर नो सच थिंग्स, इट्स लाइक इट्स नॉट, इट्स इट्स प्योरली, मतलब वहाँ पे उस तरह के रिलीफ पॉइंट्स ही नहीं थे शो में, है ही नहीं, क्योंकि इट्स इट टॉक्स अबाउट, हाँ अपना स्ट्रगल है, तो वो आई गेस वो मुझे पहले से पता था, और इसीलिए मैंने, मतलब मुझे पता था कि पाताल लोक के बाद शायद एक मौका मिलेगा you know, वो करने का, और वो I'm glad that it came to me and it happened. शक्ति जो वीर जो है पहली बार कैमरा फेस कर रहा है you know, वैसे एक लॉन्ग फॉर्मेट के लिए तो बहुत ही अगर और वो जिस तरह से उन्होंने काम किया, मुझे बहुत उनसे मिला है, सीखने को मिला है कि लाइक यू नो एक कॉन्फिडेंस मिला है कि अगर आप सोचते हो तो कहीं ना कहीं से कुछ एक तारे जुड़ जाती हैं और लोग मिलते जाते हैं, और मतलब यू नो हो सकती है चीज़ें. तो आई गेस आई एम वेरी हैप्पी विद द शो. यस, सीजन टू आई डोंट नो, बिकॉज इट कम्प्लीटली डिपेंड्स ऑन लाइक द प्लेटफॉर्म एंड आई डोंट नो वॉट देयर व्यूज आर, बिकॉज उनके लिए शो कैसा गया है, क्या है, दे आर द बेस्ट पर्सन टू पीपल टू आंसर दैट. एंड इफ लाइक अगर सीजन टू होता है तो डेफिनेटली बनाने की कोशिश हम जरूर करेंगे. Speaking of season 2, Patal Lok ka bhi season 2 I think shoot ho chuka hai. Yes. And post production. Yes. Yes. So do we know like tentatively kab tak? I guess by early next year it should come out. And three of us also. Three of us also. Anyway, like it has done so well in festivals and jin logon ne dekha hai unke to reviews acche hain. But Indian audience ko wo movie theaters mein aayegi ya OTT pe? I guess that is where we are standing as right now, because we don't know with, because it's a small film with very good actors, very very yeah, extremely talented actors, and I guess they've done amazing job. Here's hoping that we get to see next Avinash film project thank very you soon, thank you so much in theaters.
and eagerly waiting for Patal Lok thank and you. Three of Us and hopefully School of Life season 2, who knows? Who knows? Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you.